पहले तो मैं पाकिस्तानी मीडिया का प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फोटो जर्नलिस्ट कैमरामैन ब्लॉगर्स, डिजिटल मीडिया उन सब का बेनता शुक्र गुज़ार हूँ अपनी गवर्निंग बॉडी के पे कि पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल जिस तरीके से उन्होंने कवर किया जिस तरह से पूरी दुनिया तक वो फेस्टिवल पहुँचा जिस तरह से एक हमारे मुल्क की हमारे शहर की हमारे सूबे की इमेज बनी क्योंकि आमतौर पे पर यह तासर था कि ये जो थिएटर है ये हमारा मीडियम ही नहीं है ये वेस्टर्न मीडियम है लेकिन इतना ये जो इकतीस दिन तक पैंतालीस ड्रामे टॉक्स दुनिया भर से थिएटर ग्रुप आए तो वो बहुत ही ज़बरदस्त था लेकिन मीडिया ने जिस तरह से उसको कवर किया है ये भी एक इसकी पहले कोई मिसाल नहीं मिलती और अभी उसकी मुबारकबादें हम वसूल कर रहे हैं आपके काम की सारी हम मुबारकबादें भी हमें मिलती हैं जो आपके ज़रिए पहुंचता है पूरे ग्लोब पे लेकिन ये कि आपको पता है कि हम बहुत सारी जहतों में काम करते हैं डिफरेंट डायरेक्शंस में काम करते हैं और पाकिस्तान के मुख्तफ अदारे बदकस्मती से अपना काम करने में मुकम्मल तौर पर ज़्यादातर अदारे नाकाम हैं इस पूरे मुल्क में बड़े बड़े सकाफती अदारे हैं हकूमती सतह पर भी हैं मैं इस बात पर खुश नहीं हूँ कि पूरे पाकिस्तान में आर्ट्स कौंसिल ऑफ पाकिस्तान काम करे और हमें सताइश मिले और बाकी लोग हमसे गिलगेत लाहौर जैसा जीमोशान शहर उसके साफ़ उसके लोग हमारे हमसे सवाल करते हैं कि आप दोबारा कब आएंगे कश्मीर गिलगित गवादर मुल्तान सब जगह से एक ही सवाल है कि आप कब यहाँ ये खुशियाँ लेकर के आएंगे अल्हम्दुलिल्लाह हमसे ज़्यादा अब सखर एक्टिवेट हो गया है और वो मसलसल हमें अप्रोच कर रहे हैं फिर डॉक्टर यजूब कल सुबह ट्रेन में बैठ के खैरपुर गए खैरपुर में आर्ट्स काउंसिल पाकिस्तान कराची ने एक सिंध थिएटर फेस्टिवल के सिलसिले का हमने कल आगाज़ किया है जो सात दिन तक जारी रहेगा और आज रात की सखर एक्सप्रेस पे बैठ के अभी वापस आया तो फिर हमारी टीम गई जो हमारी टीम है दानियाल की क़्यादत में जिन्होंने रैकी की वेंडर से मिले होर्डिंग्स कहाँ लगेंगी कितने वेन्यूज होंगे लाइट साउंड स्टेज ये बहुत बड़ा काम है फिर आज हमारी कारपेंटर्स की और हुनरमंदों की टीम जा रही है जो जा कर के वहाँ ये आ, काम करेगी तो बाकी बातें मैं अदी नुरुदा भी करेंगी गाज़ी साहब भी करेंगे ये एक प्रोग्राम है मेरे ख़्याल में आपको मिल गया है मिल गया है ना? तो इस पर हाँ इसमें बहुत सारे प्रेजिडियम पे मैंने नाम इसलिए नहीं लिखे कि सारे ही वाइस चांसलर आ रहे हैं एच के चेयरमैन आ रहे हैं पाकिस्तान के सिंध के और फेडरल मिनिस्टर्स आ रहे हैं कई सारे प्रोवेंशल मिनिस्टर्स भी हैं तो इसलिए वो डिटेल हमने इसमें नहीं डाली है लेकिन हमारे पास मौजूद है और हमारी कमेटी ने बैठ के अदी नूर शाह गाजी साहब डॉक्टर जाफर डॉक्टर अयूब फिर सखर आर्ट्स काउंसिल के प्रेसिडेंट मुमताज़ बुखारी साहब फिर सखर के जो लिटरेचर के लोग हैं वो सारे हमारे साथ बैठे थे बदर उज्जैन आदल सुमरो सारे लोग वहाँ पे भी मुशावरत करके आए फिर अरोड़ यूनिवर्सिटी वालों से भी मुशावरत की तो सबसे मुशावरत करके एक प्रोग्राम हमने बनाया है शाह साहब तो आपको सब कुछ बता चुके हैं मैं तो दरअसल बहुत एक्साइटमेंट के साथ बहुत बड़ी उम्मीद लिए ये कहना चाहती हूँ कि सखर में पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल जब हो गुजरेगा उसके बाद जो नतज सामने आएंगे वो इलेक्शन के नतज की तरह नहीं होंगे कि किसके हिस्से में कितने वोटर्स आए किसके हिस्से में कितने वोटर्स आए वो नतज आएंगे शूर की सूरत में वो नतज आएंगे गुर्बत की सूरत में कि हम कितने करीब हो जाते हैं अपनी धरती के साथ कितने और भी करीब हो जाते हैं और धरती के साथ जुड़ने के लिए ज़बान की ज़रूरत नहीं है सिर्फ दिल की ज़रूरत है शौर की ज़रूरत है आपस में मिल बैठने की ज़रूरत है हम तारीख से कट चुके हैं हम शौर से कट चुके हैं हम सिर्फ सियासी पसंद नापसंद और इन इस तरफ चले गए हैं और इसमें बट कर हम रह गए हैं हम सबको अपना अपना पसंदीदा लीडर कुर्सी पर बैठे हुए चाहिए इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं चाहिए जिसकी वजह से सैलाब आया ये तबाहियाँ आई, और ये जो कुछ हो रहा है सैलाब पर भी सैलाब पर भी इसी वजह से हम सेशंस करने जा रहे हैं वहाँ पर एनवायरनमेंट पर इसमें जो इंसानी जानों का जो नुकसान हुआ इस सब से हम कटे हुए हैं इस सब की तरफ हम अपने लोगों को ले जाएंगे आप सबको ले जाएंगे, हम शहरों को आपस में जोड़ेंगे और मेरा ख़्याल है कि इसके बाद एक नया दौर शुरू होना चाहिए एक ऐसा दौर जो सियासत के अलावा शूर सिखाएगा कि हम आप यहाँ बेशक यहाँ बैठे हुए हों हमारा मीडिया जो है वो जो कवरेज करेगा और आप लोग उस कवरेज के लिए जब वहाँ आएंगे और हम दावत देते हैं आप सबको आप लोगों के थ्रू मैं तो कराची के लोगों को भी दावत दूँगी पूरे पाकिस्तान के लोगों को दावत दूँगी कि वो सखर आए ज़्यादा दूर नहीं है आपका अपना देश है इधर मुड़कर कर देखेंगे तो ये आपके इस तरफ सखर है और ज़रूर शरीक हों नौजवानों के लिए जो ख़ास तौर पर शाह साहब ने अभी जिन सेशंस का ज़िक्र किया है नौजवानों के लिए ख़ास तालीम तालीम के हवाले से हमारी तालीम भी शूर से कटी हुई है सिर्फ इदारे तबाह नहीं हुए तालीम भी तबाह, तबाह हुई है उस सारी सूरत हाल के लिए बहुत ज़रूरी है कि बाशूर जहनों को हम लोगों में ले जाएं, लोगों नौजवानों में ले जाएं, नौजवान उनके साथ मिल बैठें नौजवान उन्हें सुने और मज़ीद क्या किया जा सकता है मायूसी इलाज नहीं है हम मायूसी के हदों को छू रहे हैं मगर मायूसी इलाज नहीं है जब सारे दिए बुझने लगें तो नए सिरे से दिए जलाए जाते हैं और ये आर्ट्स काउंसिल काम कर रहा है अहमद शाह लीडरशिप में बिल्कुल ये तो यानी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुनियादी तौर पर तो जो सखर में पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल आर्ट काउंसिल के तहत हो रहा है उसके बारे में है और शाह साहब ने उसका पूरा पस मंज़र भी आपको बताया कि अब तक हम क्या करते रहे हैं क्या कुछ हो चुका है और ये क्यों ज़रूरी है कि हम इस तरह की कल्चरल इवेंट्स करें लोगों को मिलाएं, गुफ्तु हो जैसे नूरहुदा शाह ने कहा कि गुफ्तु हो बात हो और जो हालात हैं उनमें इस तरह के फेस्टिवल की जो अहमियत है उसके बहुत ऐसे पहलू हैं जो एकदम वाजे नहीं होते पहली बात तो ये है कि कल्चर ही लोगों को मिलाता है कल्चर ही अदब कल्चर इल्म यही इस बात के इम्कान को फ़रोग देता है कि लोग मिलकर रहें और हमने देखा है कि सिंध की तारीख थोड़ी सी अनफॉर्चुनेट है सिलसिले में कि जो यहाँ एक एथनिक डिवाइड रही फिर यहाँ अर्बन रूरल डिवाइड भी रही यहाँ बहुत तशद हुआ और उसकी बुनियाद क्या थी कल्चर का ना होना इम की कमी गुफ्तगु का ना होना आपस में बात ना करना सोचने की क्रिटिकल थिंकिंग की कोई तरगीब ना होना तो ये कल्चर इस फ्रंट पे जो काम करता है उसकी अहमियत बहुत है हमने देखा है कि दुनिया की तारीख जब कौमें बनती हैं महजब कौमें होती हैं तरक्की करती हैं तो उनमें बुनियादी एक बात होती है कि वो प्लूरल सोसाइटीज़ होती हैं वो वो सोसाइटीज़ होती हैं जिनमें मुख्तलि मकतब ख्याल मख्तलिफ़ रेसेस मख्तलिफ़ रिलीजन्स के लोग मिलकर रह सकें यही इंसानी तहजीब का जरूच है इस वक्त उसकी निशानी यही है सबसे पहले तो आप सब लोगों का शुक्रिया कि आप आए और हम दो दफ़ा उधर गए हैं और पहली दफ़ा में और आमद शाह साहब हम जब उधर गए थे तो पहले इलाका और जगह मंतखब करने गए थे तो जैसे ही शाह साहब सखर पे उतरे तो उसने कहा डॉक्टर ये शहर तो मुझे अजब शहर की तरह लग रहा है फिर हम आगे गए तो आई में जैसे ही दाखिल हुए कहा शाह साहब शेख साहब लिख लो यही होगा यही होगा यही होगा मैं आपको बताऊं आप, आप जिन्होंने सखर नहीं देखा ना और सिंधी में सखर लफ्ज़ का मतलब है खुशी तो आप सब लोग जैसे अदी ने आपको दावत दी है आप सखर ज़रूर देखें एक जानब दरिया है दूसरी जानब पहाड़ है एक जानब सखर शहर है दूसरी जानब खैरपुर मीर्स है मीरों के महल हैं साधु के मंदिर हैं और आप बहुत बहुत सारी चीज़ें जो तारीख़ है ईसवी सन से भी पहले की तारीख है महात्मा बुद्ध के ज़माने की तारीख है और वहाँ के लिटरेचर के हिस्ट्री के हेरिटेज के बहुत सारे लोग हमने इधर बुलाए हैं बहुत सारे लोग और इस फंक्शन की और दो रोज़ा इस बहुत बड़ी जो इवेंट है उसकी सबसे बड़ी मैं मैं आपको समझाऊं और बताऊं रिक्वेस्ट करूं कि पाकिस्तान बनने के बाद ये पहला फंक्शन होगा फेस्टिवल जो फेस्टिवल लोगों को जहनों में याद रहेगा और हर साल लोग अहमद शाह को कहेंगे शाह जी फिर कब आ रहे हैं